रोशनियों के शहर कराची में एक खुफिया ख़जाना है जिसे तलाश करना हर कोई चाहता है। और वो क्या है हम आपको बताएंगे इसी वीडियो में। वो ये है समंदर के दिलकश नज़ारे। ताकि आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत नज़ारा है और हमने इसको खूब एंजॉय किया। और हमारे साथ और भी बहुत लोग आए हुए थे सैर तफरीह के लिए। ये था आज छोटा सा व्लॉग आपके लिए। उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अगर आप भी कभी कराची आएँ तो सी व्यू का विज़िट ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।